जोहार, मैं रांची झारखंड से अनीता रश्मि। क्या शीर्षक है अभी, लटके हुए शान से। सब अपने अपने कमरों में लटके हुए शान से, अपने अपने सलीबों पर मोबाइल में बिजी हैं। सभी अपने अपने कमरों में लटके हुए शान से, अपने अपने सलीबों पर मोबाइल में बिजी हैं। मोबाइल लैपटॉप पर घर के एकांत कोनों में चिपके, कितने एकाकी हैं सब। विकास की ऊंचाइयां सहेजते हुए मुट्ठी में अपनी, मोबाइल लैपटॉप पर घर के एकांत कोनों से चिपके, कितने एकाकी हैं सब। विकास की ऊंचाइयां सहेजते हुए मुट्ठी में अपनी, एकाकी जीवन की सजा भोग रहे वे, भीड़ के बीच भीड़ से अलग थलग, स्क्रीन की रोशनी से हैं चकित ठहरे हुए चकाचौंध में। एकाकी जीवन की सजा भोग रहे वे भीड़ के बीच भीड़ से अलग थलग, स्क्रीन की रोशनी से हैं चकित ठहरे हुए चकाचौंध में। बाजार ने उन्हें शिकंजों के पीछे करके कैद, अपनों की हसीन मोहब्बत से कर दिया है कितनी दूर, कितनी अधिक दूर। दूसरी कविता है पिता। पिता के खुरदुरे रौबीले चेहरे के पीछे, पिता के खुरदुरे रौबीले चेहरे के पीछे छिपा है एक कोमल चेहरा, उसे सिर्फ बेटियां ही पहचान पाती है। पिता के खुरदुरे रौबीले चेहरे के पीछे छिपा है एक कोमल चेहरा, उसे सिर्फ बेटियां ही पहचान पाती हैं। पिता बेटियों के लिए होते हैं आदर्श, रूप है गढ़ते बेटियों का, उनके हाथों के झूले में झूल बेटियां पा जाती सारे जहां। विदाई के अश्रु पिता नहीं बहाते कभी, विदाई के अश्रु पिता नहीं बहाते कभी, घोंघे के कठोर खोल के अंदर दबा रह जाता उनका गीला मन। विदाई के अश्रु पिता नहीं बहाते कभी, घोंघे के कठोर खोल के अंदर दबा रह जाता उनका गीला मन। पर बेटी की आड़ी तिरछी चपाती, नमकहीन दाल को सबसे अधिक वे ही याद करते हैं। पर बेटी की आड़ी तिरछी चपाती, नमकहीन दाल को सबसे अधिक वे ही याद करते हैं। पापा की प्यारी, पापा की प्यारी, पापा की दुलारी कुछ माँ से ज्यादा उनमें ढलती, माँ की सीख पोटली में पिता का दुलार दिल में रखती। कुछ माँ से ज्यादा उनमें ढलती, माँ की सीख पोटली में पिता का दुलार दिल में रखती। ये माता की नहीं पिता की बेटियां होती हैं, पिता के मौन से जगती, पिता के मौन में सोती। फिर भी कहाँ खुलते हैं पिता बेटे बेटियों के समक्ष, फिर भी कहाँ खुलते हैं पिता बेटे बेटियों के समक्ष। मौन में घुला उनका गीला मन, मौन में घुला उनका गीला मन, न देख ले कोई, इसी कोशिश में हर क्षण हर पल वे रहते हैं। मौन में घुला उनका गीला मन, न देख ले कोई, इसी कोशिश में हर क्षण हर पल वे रहते। ऊपर से खुरदुरे गुस्सैल रौबिले निष्कंप, भीतर से कंपित मुलायम। ऊपर से खुरदुरे गुस्सैल रौबिले निष्कंप, भीतर से कंपित मुलायम। पिता ऐसे ही होते हैं, पिता ऐसे ही होते हैं। पिता पर एक और कविता है। आजकल मोबाइल के गिटिर पिटिर में, आजकल मोबाइल के गिटिर पिटिर में नहीं सुने जाते पिता कभी, आजकल मोबाइल के गिटिर पिटिर में नहीं सुने जाते पिता कभी, झिड़क भी दिए जाते हैं अपने ही बच्चों के द्वारा।
झिड़क भी दिए जाते हैं अपने ही बच्चों के द्वारा। पिता कंधे पर थाम बच्चों को मेले जाते हुए नजर नहीं आते कहीं, न घुटनू चलते बच्चों के पीछे हैं भागते। पीठ पर शिशु की सवारी का आलम अब गया है खो, पीठ पर शिशु की सवारी का आलम अब गया है खो। मोबाइल के गिटिर पिटिर में खो गए हैं पिता भी, मोबाइल के गिटिर पिटिर में खो गए हैं पिता भी। न गुस्से का वह गर्म माहौल, न उपदेश की लंबी दास्तान, न ड्राइंग रूम में पसरते नायक नायिका की अपाच्य गालियों का प्रतिकार, तस्वीरों अश्लील तस्वीरों का बहिष्कार, रोमांस के अजूबेपन पे तिरस्कार अब नजर नहीं आता। रोमांस के अजूबेपन पे तिरस्कार अब नजर नहीं आता। नह रही आंखों के बीच वो पर्दादारी, अब पिता और बेटों के बीच नहीं रह गया है रिश्ता, अब पिता और बेटों के बीच नहीं रह गया है रिश्ता बेटे और पिता सा। बाबूजी के खोते संबोधन की तरह, बाबूजी के खोते संबोधन की तरह खोता जा रहा है यह मजबूत बंधन मोबाइल के गिटपिट में, बाबूजी के खोते संबोधन की तरह खोता जा रहा है यह मजबूत बंधन मोबाइल के गिटपिट में। पिता कभी ऐसे तो न थे पहले कभी, पिता तो कभी ऐसे न थे पहले कभी। अब एक कविता है शब्दातीत, ये युद्ध की विभीषिका पर। कहीं दो चूड़ियां, कहीं दो चूड़ियां, कहीं आईने पर चिपकी छोटी बड़ी गोल चौकोर रंगीली बिंदियां, कहीं दो चूड़ियां, कहीं आईने पर चिपकी छोटी बड़ी गोल चौकोर रंगीली बिंदियां, कहीं तकिए के नीचे सुस्ताता चश्मे का कवर, कभी कहीं मेज पर अखबार के अधकुले पन्ने से आधे झांकते समाचार, अनपढ़े पृष्ठ किताबों के मेडलों का भरा पूरा संसार, वर्दी और शान की जुगलबंदियां, तहाए गए यत्न से तिरंगे के ऊपर रखी गई शानदार टोपियां, कभी अधखुले पन्ने से आधे झांकते समाचार, अनपढ़े पृष्ठ किताबों के मेडलों का भरा पूरा संसार, वर्दी और शान की जुगलबंदियां, तहाए गए यत्न से तिरंगे के ऊपर रखी गई शानदार टोपियां, कोने में धूल नहान की चुगली करती लाठी रुमाल का भीगा कोना, कोने में धूल नहान की चुगली करती लाठी रुमाल का भीगा कोना, दिल में अपार सम्मान यही बची रह जाती हैं निशानियां खो गई जिंदगी की युद्ध में, यही बची रह जाती हैं निशानियां खो गई जिंदगी की युद्ध में। एक और कविता है नमक, अब की आना, अब की आना लाना संग पलाश गुलमोहर, अब की आना लाना संग पलाश गुलमोहर, थोड़ी मिट्टी गांव की नदी किनारे का चिकना पत्थर, अब की आना लाना संग पलाश गुलमोहर, थोड़ी मिट्टी गांव की नदी किनारे का चिकना पत्थर, गीली रेत थोड़ी हवा थोड़ी धूप भी, और लाना भर चुटकी नमक, और लाना भर चुटकी नमक, कहते हैं नमक बिन जिंदगी अधूरी रह जाती है। अब बच्चों पे, चूंकि आज के बच्चे कल के युवा हैं, कल के कर्णधार हैं, तो आज की जो स्थिति बन गई है बच्चों की उस पर, अबूझ पहेली बन गए घर में, अबूझ पहेली बन गए घर में, माँ है पापा है किताबें हैं स्कूल का बोझ है, ट्यूशन वाले सर हैं क्राफ्ट की भरमार है,
अकेली रातें हैं, सपने हैं बड़ों की आंखों के, उसकी आंखों में खुबे। माँ है, पापा है, किताबें हैं, स्कूल का बोझ है, ट्यूशन वाले सर हैं, क्राफ्ट की भरमार है। अकेली रातें हैं, सपने हैं, बड़ों की आंखों के, उसकी आंखों में खुबे। अलमारियां भी हैं, अलमारियां भी हैं, उसमें बंद पड़े झांक कर पुकारते, ना जाने कितने तो खिलौने हैं। उसमें बंद पड़े झांक कर पुकारते, ना जाने कितने तो खिलौने हैं, बस खेलने की फुर्सत नहीं है, बस खेलने की फुर्सत नहीं है। बच्चे पे ही एक और, बजते ही छुट्टी की घंटी, खुश हो जाते हैं बच्चे, चाहते हैं दौड़ कर निकल जाना क्लास रूमों से बाहर। बजते ही छुट्टी की घंटी, खुश हो जाते हैं बच्चे, चाहते हैं दौड़ कर निकल जाना क्लास रूमों से बाहर। मैदान में लगाना दौड़, खेलना भरपूर वहां, और भागते हुए मित्रों संग, मारते हुए ठोकर रास्ते के पत्थरों को, चाहते हैं हुड़दंग संग घर लौटना। खेलना भरपूर और भागते हुए मित्रों संग, मारते हुए ठोकर रास्ते के पत्थरों को, चाहते हैं हुड़दंग संग घर लौटना। पर मैदान में है कतार बद्ध खड़े बच्चे, अनुशासन की छड़ी तले, बस की कैद में बंद होने या माओ के हाथों में सौंपे जाने के लिए। वहां से भी अनुशासन की चाबुक उन्हें गाड़ियों में देती है ठूंस, अब बच्चे बच्चे नहीं रहे पहले की तरह। माँ के साथ भी अनुशासन की चाबुक उन्हें गाड़ियों में देती है ठूंस, अब बच्चे बच्चे नहीं रहे। मशीन के पुर्जे हैं, बचपना उनका गया खो, ढाई तीन की वय में ही, अब बच्चे बच्चे नहीं रहे पहले की तरह। मशीन के पुर्जे हैं, बचपना उनका गया खो, ढाई तीन की वैसे ही। बचपन पे ही मैं एक और कविता पढ़ना चाहूंगी। बच्चे ने आंखें खोली और स्कूल में दाखिले की फिक्र, समा गई माता पिता के सपने लाखों में। बच्चे ने आंखें खोली और स्कूल में दाखिले की फिक्र, समा गई माता पिता के सपने लाखों में, भविष्य के गढ़ लिए गए किले तत्काल। बचपन की नींव पर बचपना खोता बच्चा जादू का पिटारा बनने लगा। बचपन की नींव पर बचपना खोता बच्चा जादू का पिटारा बनने लगा। 5-in-1 बनाने की पूरी कवायद, 5-in-1 बनाने की पूरी कवायद हो गई शुरू। बच्चा आज का अपने नहीं, अपने अपनों के सपने जीता है। बच्चा आज का अपने नहीं, अपने अपनों के सपने जीता है, वह भी सुपर मॉम की तरह, सुपर चाइल्ड बनने के लिए अभिशप्त है। वह भी सुपर मॉम की तरह, सुपर चाइल्ड बनने के लिए अभिशप्त है आज। अगला काव्य है, चूंकि बचपन को ही हमें बचाने की जरूरत है, इस पे मैंने इधर नई कविताएं लिखी बच्चों पे ही, मैं चाहती हूं कि ये बदलाव हो, इसलिए तो एक अंतिम में पढ़ना चाहूंगी बच्चे पे ही, जिनमें चंद कविताएं में पढ़ रही थी। अगली कविता है, नींद है ख्वाब है, नींद है ख्वाब है, चारों ओर खूबसूरत धरती, ऊपर चमकता बिखेरता महताब है। नींद है ख्वाब है, चारों ओर खूबसूरत धरती, ऊपर चमक बिखेरता महताब है। सुबह की पहली ललहुन उजली किरणें हैं, सुबह की पहली ललहुन उजली किरणें हैं, रंगों से सराबोर आकाश ताक झाक करता हुआ सूर्य की रोशनी में है, नहाती आसपास की जमी हर शामो सुबह। सुबह की पहली ललहुन उजली किरणें हैं, रंगों से सराबोर आकाश ताक झाक करता हुआ सूर की रोशनी में है, नहाती आसपास की जमी हर शामो सुबह। शीतल बहती हवा और अनगिनत पेड़ों की है कतारें सैल्यूट करती हुई, स्कूलों की राह में है अब भी वही 24 घंटे।
अब भी है वही 24 घंटे, बस बस बच्चों के पास नहीं बची है इनमें खो जाने के लिए फुर्सतें, बस बच्चों के पास नहीं बची है इनमें खो जाने के लिए फुर्सतें। कहीं कहीं आत्महत्याओं की एक बड़ी वजह ये तो नहीं, कहीं आत्महत्याओं की एक बड़ी वजह ये तो नहीं है तनिक ठहर कर सोचने की जरूरत, है तनिक ठहर कर सोचने की जरूरत। धन्यवाद। ये थी मेरी कुछ कविताएं पिता और बच्चों और युद्ध के माहौल की। धन्यवाद सभी को। जोहार।